Hello student, this is Katie here and today we are going to do very interesting topic. Today I am going to teach you today sound words. This is the English drama topic sound word, which is a figure of speech in English which is called onomatopoeia. Now let's see today what we are going to learn. See here. Today we are going to do sound words. And these sound words in English is called onomatopoeia. Today, in this video, we are going to do what? Today, in this video, we are going to do sound word, that is onomatopoeia. You must have seen that many sound words every day are produced by different items and different people. Sometimes we laugh, sometimes the leaves rustles, sometimes the tire moves. All these create a particular sound. Jab bhi hum log chalte hain, jab bhi hum log baatein karte hain ya koi haste hain, या पत्तों की सरसराहट या चलने की आवाज, ये सब का एक अपना ही आवाज होता है, एक अपना ही अंदाज होता है। तो इसी सब को, इसी आवाज वाले सब को, जैसे हम हंसते हैं या पत्तों की सरसराहट या चलने की आवाज या जब बहुत जोर से तूफान आती है तो इन सब का एक अपना अपना आवाज, अपना अपना अंदाज होता है, ध्वनि होती है। तो इन अलग अलग ध्वनि को, इन अलग अलग आवाजों को ही हम कहते हैं अंग्रेजी में ऑनोमेटोपिया, मीन साउंड वर्ड्स। ये ऑनोमेटोपिया जो है, मैंने फिगर ऑफ स्पीच में पढ़ाया था। इन इंग्लिश देयर आर डिफरेंट फिगर ऑफ स्पीच इन विच लाइक पर्सनिफिकेशन देन एलिट्रेशन। तो उसी तरह उनमें एक साउंड वर्ड के बारे में जब हम लोग पढ़ते हैं तो उन्हें कहते हैं ऑनोमेटोपिया। So today in this video, we are going to learn about this English topic, the sound words onomatopoeia. Okay? Now I'm going to give you and tell you and teach you what is sound word, what are the different sound words we came through in everyday language, in everyday situation, which word we come through. Now I'm showing you some examples of onomatopoeia. See, giggling, rustle, the dog bark, we giggle, these are the different types of onomatopoeia. And there are many also, like the snake hiss. Suppose the snake hiss. All these are words are like the crow cows. Okay? Like the lion roars. So these are different sound words which we generally do. Sometimes we also see that sometimes some liquids bubble also. So bubble, then bang, all these are different sound words. Okay, now what are the different sound words and how it is used, I'm going to tell you more. Just keep on watching the video onomatopoeia. So student, now I'm going to tell you more about different type of sounds. The sound words are called onomatopoeia. Now I'm going to tell you about the water sounds.
What are the different types of water sounds? Sounds by water. So what are the different type of sounds by water? The different type of sounds by water are bloop, then splash, then spray, then dribble, then drip, then squirt, S-Q-U-I-R-T, squirt. So these are the sounds. ये जो sounds हम देख सकते हैं, ये sounds पानी के द्वारा पानी से बनता है, जैसे bloop. जब हम किसी को पानी से उछालते हैं तो होता है ना पानी छपा, तो दैट इज स्प्लैश. देन जब पानी की कुछ बूंदे गिरती है पूरे भरे किसी गगर में या पानी में तो हम कहता है ब्लुप. देन जब हम लोग पानी का छिटकाव करते हैं, जैसे होली में हम लोग गुलाल मारते हैं ना, तो उसे कहते हैं स्प्रे. वी स्प्रे दैट वाटर. देन ड्रिबल. ड्रिबल मतलब बारी बारी से बड़े छोटे धारे में पानी जाना, दैट इज ड्रिबल. देन ड्रिप. यू नो ड्रिप. जब हम लोग भीग जाते हैं तो पानी हमारे शरीर से या किसी वस्तु से टपकता है, टप टप, उसे कहते हैं ड्रिप. देन स्क्वैट. स्क्वैट आपने कभी देखा है हाथी को अपने सूर से पानी को फुब्बारा मारते हुए, इस स्थिति को कहते हैं स्क्वैट. सो ये जो है साउंड्स बाय वाटर, ये ब्लू, देन दिस ब्लू, ये स्प्लैश, ये स्प्रे, ये ड्रिबल, ये ड्रिप, ये स्क्वैट, दीज आर ऑल साउंड्स बाय वाटर. अब मैं आपको बताता हूं कि और भी तरह के शब्द हैं जो डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग तरह से आते हैं. जैसा मैं आपको और शब्द के बारे में बताता हूं कि वोकल जो हमारे गले से निकलता है, तो वो और भी शब्द हैं जो वोकल साउंड जो होते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं जो गले से निकलती है वो अलग अलग आवाज, वो कौन सा है देखिए आप. वोकल साउंड्स. व्हाट आर वोकल साउंड्स? वोकल साउंड्स जो है, वोकल साउंड जो है ना, वो हमारे गले से निकलती है. वोकल साउंड हमारे गले से निकलती है. अलग अलग वोकल साउंड हमारे गले से निकलता है. वोकल साउंड्स दैट कम्स आउट फ्रॉम आवर थ्रॉट, हमारे गले से. That comes out, vocal sound that comes out from our throat are, देखिए अलग अलग जो vocal sound जो हमारे गले से निकलती है वो क्या है, giggle, G-I-G-G-L-E, giggle, then growl, then आप देख सकते हैं giggle है, growl है, then mumble, then blurt, chatter, blurt, और फिर chatter, C-H-A-T-T-E-R, chatter. तो ये सब शब्द आप देख सकते हैं जो हमारे गले से निकलती है, तो ये सब भी एनोपुच एनोमोटोपिया है. ये अलग देख सकते हैं, giggle, growl, mumble, blurt एंड चैटर. ये सब सब जो है ये हमारे गले के फेफड़े से निकलती है, ये सब आवाज, गिगल, ग्रॉल, बम्बल, ब्लड, चैटर, ये अलग अलग शब्द हैं, ये अलग अलग ध्वनि है जो हमारे गले से निकलती है. अब मैं आपको बताता हूं कि जब टकराव होता है, जब दो चीज का टकराव होता है, व्हाट साउंड्स आर प्रोड्यूस बाय कोलिशन, जब दो चीज टकराते हैं एक दूसरे से, तब कैसे सब कैसी ध्वनि कैसी आवाज निकलती है. मैं टकराने का आवाज का प्रयोग यहां पे दिखाता हूं. जब आवाज टकराते हैं तो उस वक्त किस प्रकार का शब्द निकलता है,
I am showing you here. Now, I am going to explain you about the sounds which are produced by collision. Collision sound. Collision sound. Okay? Collision sounds. Collision sounds आप देख सकते हैं, बैम बैंग क्लैंग क्रैंक, ये जो है बैम बैंग और बहुत सारे शब्द हैं, क्लैंग क्लैंक क्लैंग क्लैंक, ये सब टकराने से निकलती है ये सब आवाज, क्लैप क्लैटो क्लैप क्लैटो, तो ये सब कुछ ऐसे शब्द है जो आवाज के कोलाइशन यानी कि मिलने से निकलती है, टकराने से निकलती है, लाइक बैम बैंग क्लैंग क्लैंक क्लैप क्लैटो। क्लैप तो आप जानते ही हैं, इसे क्लैप कहते हैं, जब हम ताली मारते हैं तो उसे क्लैप कहते हैं, दिस इज क्लैप। ओके, और जब कोई दो ताकतवर चीजें देर से बहुत जोर से लगती हैं, जब मान लीजिए कि दो गाड़ी आ रही हैं और वो गाड़ी जब एक दूसरे से क्लैप्स करते हैं तो क्या होता है, बैंग, यानी कि वो लोग बैंग या बैम आप बोल सकते हो। लेकिन जब मान लीजिए कोई पटाखा, जब दिवाली में, दिवाली आने वाला है, आप दिवाली में पटाखे फोड़ने वाले हो, द दिवाली इज कमिंग एंड यू आर गोइंग टू ऑब्वियसली बर्न क्रैकर्स, एट दैट टाइम व्हाट टाइप ऑफ साउंड इज प्रोड्यूस्ड बाय क्रैकर्स, बैंग, फटते हैं ना बूम से, तो वो भी सब जो है बैंग। फिर क्लैंग, जब दो मेटल एक दूसरे से टकराते हैं, मेटल जैसे कोई लोहे की चीजें या कोई चांदी की चीजें, छन तंग तुंग, उसे कहते हैं क्लैंग। ओके, क्लैंग। नाउ क्लैटर, क्लैटर माने जब कोई हवा चलती है, तो हवा चलते चलते जब हम देखते हैं कि हवा कुछ चीजों को हिलाती हुई जाती है, तो उसे कहते हैं हम क्लैटर। ओके, तो ये है कुछ शब्द जो टकराने से आती है। अब मैं आपको बताता हूं जो अलग अलग शब्द जो आते हैं वो क्या हैं। तो कीप ऑन वॉचिंग द वीडियो। सो नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट डिफरेंट साउंड्स ऑफ, यू हैव सीन हाउ द व्हाट इज अ कोलाइशन साउंड, एंड नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू द साउंड्स ऑफ एयर। मैं अब हवा के साउंड के बारे में बताता हूं। जब बोलेगा तब सो स्टूडेंट्स नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट द साउंड्स ऑफ एयर। What can be the sounds of air? I am going to tell you now. Air sounds. यानि कि अब हम उन ध्वनि शब्द के बारे में पढ़ेंगे जो हवा से पैदा होता है, जो हवा से पैदा होता है, यानि कि वो शब्द जो हवा के कारण होते हैं, जो शब्द वो क्या क्या है, देखिए, flutter, flutter, flutter. Then gasp, swish, then fist, swish, fist, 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 then whiff, तो ये वो शब्द है जो हवा से जन्मते हैं, यानी कि वी यूज द साउंड ऑफ एयर ऑल्सो लाइक फ्लटर गैस स्विश फिस्ट विफ, ऑल दीज आर
onomatopoeia. Why all these onomatopoeia? Because they are the sounds. This flutter, gasp, swish, fist, and whiff. Whiff. They are the sounds which are produced by air. These are air sounds. Okay? ये सब हवा से जन्म लेने वाले शब्द हैं. Okay? ये ध्वनियां आवाज हवा से ही जन्म लेते हैं. हवा के कारण ही ये सब शब्द हमें, ये सब ध्वनि आवाज हमें सुनाई देता है. ओके, यू हैव अंडरस्टूड व्हाट आर एयर साउंड्स. एंड नाउ वेरी इंटरेस्टिंगली वी नो दैट डिफरेंट एनिमल्स हैव डिफरेंट साउंड्स. हम लोग जानते हैं कि अलग अलग जानवर के अलग अलग आवाज होते हैं. आपने जूनियर क्लास में पढ़ा भी होगा द डोंकी ब्रेज, द लाइन रोर्स, एनिमल साउंड्स आपने पढ़ा होगा. तो वो एनिमल साउंड्स भी है, जो एनिमल साउंड्स है वो भी आते हैं ऑनोमेटोपोया के अंदर. नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट डिफरेंट एनिमल साउंड्स. अब मैं आपको अलग अलग जानवर के यानी कि पशु के आवाज के बारे में बताने वाला हूं. नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट द साउंड्स ऑफ एनिमल्स. Animal sounds. Now I am going to teach you about animal sounds. Now what are animal sounds? There are different types of animal sounds like bray. Donkey जो है वो bray करते हैं ना, मैं हाँ. और जो खस्सी है यानी कि जो बकरी है वो कैसे करते हैं, मैं हाँ. कैट जो है वो कैसे करते हैं, म्यू. उसके बाद लाइन जो है वो करते हैं रोज. उसके बाद और क्या क्या आवाज है, जो पशी पक्षियां हैं, पक्षियां यानी कि जो पक्षियां वो कैसे आवाज करते हैं, चिप. द बर्ड्स दे चिप. एंड नाउ व्हाट डू द डॉग डू. कुत्ते क्या करते हैं, कुत्ते भौंकते हैं यानी कि द डॉग बार्क्स. बी ए आर के बाद ओके. और भी बहुत सारे एनिमल, यस यू नो स्नेक. स्नेक हिस, जो हिस साउंड है वो सांप से आता है यानी कि स्नेक डू हिसेस, दैट इज ऑल्सो एनिमल साउंड. देन डक, ये जो बत्तख है क्वैक क्वैक करते हैं ना बत्तख, तो उस आवाज को भी हम ऑनोमेटोपिया के अंदर रखते हैं यानी कि द डक क्वैक्स. यानी कि ये एनिमल साउंड्स है लाइक ब्रे जो गधा करते हैं ब्रे, देन म्यू कैट करते हैं, रोर्स शेर, शेर दहाड़ता है तो दैट इज रोर्स, देन बर्ड्स यानी कि चिड़िया जो है वो चप चप करती हैं यानी कि चिड़िया गूंजती है, कुत्ता भौंकता है यानी कि द डॉग दे बार्क्स, स्नेक होकार करते हैं ना इसने हिस, और बत्तख क्वैक क्वैक करते हैं, ये बत्तख की आवाज. तो यू हैव सीन द डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल साउंड्स आल्सो हियर. सो यू हैव अंडरस्टूड व्हाट आर साउंड वर्ड्स, व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ साउंड वर्ड आई हैव एक्सप्लेन. एंड यू हैव आल्सो सीन दैट साउंड वर्ड इन फिगर ऑफ स्पीच वी से इट ऑनोमेटोपिया. Sound word is called onomatopoeia. Okay? Now I am going to tell you why do we use sound word. Onomatopoeia ko hum log kyun istemal karte hain? Why do we use onomatopoeia? Why do we use onomatopoeia? Hum sound words yani onomatopoeia kyun prayog karte hain? So I am going to tell you. Please look into it. Now I'm going to tell you okay, why do we use sound word. Why do we use sound word or onomatopoeia? Why do we use sound word onomatopoeia? Answer is
we use onomatopoeia yani ki sound word for the following reason. We use onomatopoeia for different reason. Okay, pehla, to use different sound for different objects or persons, then to say what we want to express and to beautify our language. So these are the uses of, why do we use the word sound word? We use onomatopoeia, that is sound word, for the following reason. Number one, to use different sound for different objects or persons. Then to say what we want to express and to beautify our language. So I hope you have understood what a sound word, which is called onomatopoeia. You have understood this video and you have enjoyed this video. आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, आप समझ गए होंगे साउंड वर्ड यानी ऑनोमेटोपिया क्या है. अंडरस्टूड? सो कीप ऑन वॉचिंग माई वीडियो. विल सी यू अगेन. गुड बाय.